वेलकम दोस्तों, आपका स्वागत है हेल्थ ज्ञान में। और आज मैं आपको बताऊंगा मेडिसिन के बारे में, जो कि बहुत ही फायदेमंद होने वाले थे। दोस्तों, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में शेयर बटन में क्लिक करें। और इस वीडियो की जानकारी आप उन लोगों को दें जिनको बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ विटामिन डी की कमी से होने वाले रोग और उसके लिए फ़ायदेमंद टैबलेट्स के बारे में, जो कि आप ले सकते हैं। आजकल बहुत ही ज़्यादा पेशेंट आ रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा लोगों के साथ ये बीमारियां हैं। ये एक बीमारी भी कह सकते हैं और नहीं भी कह सकते हैं, क्योंकि ये विटामिन डी का कमी होना शरीर के अंदर आजकल बहुत लोगों को हो रहा है। विटामिन डी के साथ लोगों के अंदर विटामिन सी की कमी हो रही है, जिंक की कमी हो रही है, जिससे शरीर के अंदर दर्द रहना और साथ में हड्डियों के अंदर आवाज़ आना जैसी कमी हो जाती है, जिसके कारण आप अगर चलते हैं तो हड्डियों में से आवाज़ आती है, हड्डी कड़कती हैं, ऐसा लगता है कि हड्डियों में जान ही नहीं है। तो इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये जोविट सी डी चुएबल टेबलेट है, जिसके अंदर विटामिन सी, विटामिन डी थ्री और जिंक है। और बहुत ही आसानी से आप इसको ले सकते हैं। तो दोस्तों, इस टेबलेट का काम आता है, अगर आपके शरीर के अंदर विटामिन सी की कमी हो रही है, विटामिन डी की कमी हो रही है और जिंक कमी आ जाती है, तो आपके लिए ये बहुत ही फायदेमंद है। आजकल सभी लोग सुबह नहीं उठ पाते हैं और धूप नहीं लेते, जिसके कारण विटामिन सी और विटामिन डी की कमी होती है। विटामिन डी के कारण आपके शरीर के अंदर कई प्रभाव दिखाई देते हैं, जैसे स्किन का सिकुड़ापन आ जाता है, विटामिन सी के कारण भी होता है और डी के कारण भी होता है। साथ में हड्डियों के अंदर आवाज़ आने लगती है, जोड़ों में आवाज़ आने लगती है, जिसको हम ऑर्थराइटिस की शिकायत हो जाती है। तो उसके लिए बहुत ही फायदेमंद है, ये आप हमसे मंगवा सकते हैं। दोस्तों, इस टेबलेट को एक टेबलेट सुबह एक शाम को लेना है। ये च्यूबेबल टेबलेट होती है, इसमें किसी तरह के पानी की आवश्यकता नहीं होती। इसके अंदर अगर हम बात करें इंग्रेडिएंट्स की, तो इसके अंदर विटामिन सी 500 mg है, विटामिन डी थ्री 400 है और जिंक इसके साथ 10 mg मिला हुआ है, जो कि आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। तो दोस्तों, ये एक पेटेंट दवाई है, जो कि ISO द्वारा टेस्टिंग की गई है। और इसकी अगर हम MRP की बात करें, 499 रुपये का है। 60 टेबलेट आते हैं इसके अंदर। तो इस टेबलेट का आप उपयोग करके विटामिन सी और विटामिन डी की कमी को पूरा कर सकते हैं, जो आपके लिए फायदेमंद होने वाला है। हो रहा है, हड्डियों में आवाज़ आती है, तो उसको वो सही करता है। साथ में स्किन रोग को भी सही करता है, क्योंकि विटामिन सी होने के कारण ये बहुत ही फायदेमंद है। तो इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में लाइक बटन को बटन दबाएं।